एक बार की बात है, जंगलों के बीच में सिम्बा नाम का एक राजसी शेर रहता था। जब वो ऊंची घास के बीच घूमता था, तो उसकी सुनहरी आल हवा में लहराती थी। वो अपनी शक्ति और शालीनता के साथ अपने क्षेत्र पर शासन करता था। जैसे ही सूरज क्षितिज पर चढ़ा, आकाश को गुलाबी और नारंगी रंग से रंग दिया, सिम्बा अपनी शक्तिशाली मांसपेशियों को फैलाते हुए अपनी मान से बाहर निकला। एक शक्तिशाली दहाड़ के साथ उसने पूरे सवाना में अपनी उपस्थिति की घोषणा की, सभी प्राणियों को अपने शासन की याद दिलाते हुए। भूख से अपने पेट को कुतरते हुए सिम्बा शिकार की तलाश में निकल पड़ा। उसकी गहरी निगाहों ने परिदृश्य को स्कैन किया, पास में चरते हुए जंगली जानवरों के झुंड को देखा। चुपके और सटीकता के साथ उसने अपने शिकार का पीछा किया, हमला करने के लिए सही क्षण की प्रतीक्षा कर रहा था। धुंधली गति में सिम्बा ने ऊंची घास से छलांग लगाई, उसके शक्तिशाली पैर उसे आगे की ओर धकेल रहे थे। वाइल्ड बीस्ट घबराकर तितर बितर हो गए, लेकिन सिम्बा ने हिम्मत नहीं हारी। उसने तेजी से झुंड के सबसे कमजोर सदस्य को निशाना बनाया और अपने जबड़े को घातक पकड़ के साथ उसकी गर्दन के चारों ओर जकड़ लिया। अपने शिकार को सुरक्षित करने के बाद सिम्बा वाइल्ड बीस्ट को वापस अपनी मांद में ले गया, जहां उसकी शेरनी साथी बेसब्री से उसका इंतजार कर रही थी। साथ में उन्होंने ताजा मांस का आनंद लिया। उनकी संतुष्टि की दहाड़ सवाना में गूंज रही थी। जैसे जैसे रात ढलती गई और सितारे ऊपर चमकने लगे, सिम्बा विशाल जंगल के आकाश के नीचे लेटा हुआ था। उसका पेट भरा हुआ था और उसका दिल संतुष्ट था। इस क्षण में उसने सवाना की असली सुंदरता को समझा, जहां जीवन और मृत्यु एक नाजुक संतुलन में जुड़े हुए थे और जहां हर प्राणी जीवन के चक्र में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता था। जैसे जैसे साल बीतते गए, सिम्बा बूढ़ा और थका हुआ होता गया, लेकिन उसकी विरासत उसके द्वारा बनाए गए गर्व और उसके द्वारा पैदा किए गए शावकों में जीवित रही। हालांकि समय के साथ उसकी दहाड़ फीकी पड़ गई, लेकिन उसकी आत्मा मजबूत रही, जो हमेशा के लिए सवाना के ताने बाने में बुनी गई। और इसलिए जैसे ही सूरज एक बार फिर जंगल के मैदानों पर उगाया, सवाना में एक नया दिन आया। सिम्बा के वंशज उसकी विरासत को आगे बढ़ाने और अपने पूर्वजों की तरह ही ताकत और राजसी शासन करने के लिए तैयार थे।